Hello learners, today we have a session on International Monetary Fund and World Bank. These two are the internationally recognized institutions that provide the financial and technical assistance to the member countries of the nation. So let's have an introduction about these two institutions and see why and how these two organizations they came into existence. So after the First and Second World War, there was a Great Depression, unfair trade practices, and unstable currencies all around the world. The policy of free trade was abandoned, and the imposition of tariffs, quotas, exchange control, competitive exchange rate depreciation, and devaluation came into existence. So during this time period, countries began to experience problems like balance of payment and the problems of liquidity shortage. Then at that time, a need was felt for more organized conduct of international trade, exchange rate stability, and supplementary sources of international liquidity. In response to that, the Bretton Woods Conference was held in July 1944, resulted in the formation of two international organizations. These organizations were International Monetary Fund and International Bank for Reconstruction and Development, IBRD, which was later on known as World Bank. International Monetary Fund was born on 27th December 1945. It began its operation on 1st March 1947, whereas World Bank came into existence in December 1944. These two organizations have a headquarter in Washington, D.C. These two institutions or organizations were given the two distinct roles. So the IMF role was to make sure that exchange rate stayed stable to encourage global trade. So IMF ka role tha ki jo exchange rate hai wo world mein stable rahe. Kyunki exchange rate jo hota hai, jo currency ki value hoti hai countries ki, that have a direct impact on the world trade. Aur world trade jo hai wo impact karta hai world economy ko. So IMF ka role tha ki jo exchange rate hai, jo currencies ki value hai, different countries ki currency ki value hai, wo stable rahe, unme zyada fluctuation na ho. Kyunki wo directly impact karta hai world ki economy pe. And IMF ka dusra role tha to provide the short-term loans to countries struggling to pay their debts. Whereas, while the main goal of the World Bank was to give financial assistance to countries, mainly in Europe, that needed to rebuild after the war. Or, jo World Bank tha, usko, uska role tha ki jo Second World War ke baad jo countries buri tarah se prabhavit hui hai, mainly जो यूरोपियन कंट्रीज हैं उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करना. रोल ऑफ आईएमएफ एंड वर्ल्ड बैंक चेंजेस सिंस द ब्रेटन वुड्स. अब आईएमएफ एंड वर्ल्ड बैंक का रोल जो है सिंस ब्रेटन वुड काफ़ी चेंज हो चुका है. नाउ एट दिस टाइम बोथ इंस्टीट्यूशंस इंक्लूड 190 मेंबर कंट्रीज एंड द आईएमएफ हैज अराउंड 2700 एम्प्लॉयज कंपेयर टू वर्ल्ड बैंक विच हैज़ 10,000 एम्प्लॉयज. नेक्स्ट हम पढ़ते हैं ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द आईएमएफ. सो आईएमएफ के ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं. सो फर्स्ट ऑब्जेक्टिव इज टू हेल्प मेंबर नेशंस ओवरकम देयर बैलेंस ऑफ पेमेंट डिफिकल्टीज ऑफ शॉर्ट टर्म एंड लॉन्ग टर्म करेक्टर. सो आईएमएफ का जो इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड है उसका मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि जो मेंबर नेशंस है, जो मेंबर कंट्रीज है, उनकी जो बैलेंस ऑफ पेमेंट प्रॉब्लम्स है उनको ओवरकम करना. बैलेंस ऑफ पेमेंट टर्नर्स होते हैं, बैलेंस ऑफ पेमेंट प्रॉब्लम होती है जब किसी कंट्री के एक्सपेंसेस उसकी इनकम से ज़्यादा हो जाते हैं, तो तब बैलेंस ऑफ पेमेंट प्रॉब्लम अराइज होती है. तो आईएमएफ इस केस में जो मेंबर नेशंस हैं उनकी हेल्प करता है फाइनेंशियली. सेकंड ऑब्जेक्टिव इज़ टू सिक्योर फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बाय एलिमिनेटिंग और मिनिमाइजिंग द एक्सचेंज रेट वेरिएबल. आईएमएफ का सेकेंड ऑब्जेक्टिव है कि इकॉनमी में फाइनेंशियल स्टेबिलिटी लाना. जो मेंबर नेशंस है वो 10% से ज़्यादा अपनी करेंसी की वैल्यू को वैल्यू में चेंज नहीं कर सकती. अगर वो 10% से ज़्यादा करना चाहती है तो इसके लिए उनको आईएमएफ से परमिशन लेनी होती है. देन थर्ड इज़ टू फैसिलिटेट अ बैलेंस्ड इंटरनेशनल ट्रेड. आईएमएफ देखता है कि जो वर्ल्ड में बैलेंस इंटरनेशनल ट्रेड बना रहे.
then to promote high employment through economic assistance, and last is to reduce poverty around the world. So these are the main objectives of the IMF. Next हम देखते हैं IMF के functions. So International Monetary Fund के क्या functions है. So सबसे पहला आता है surveillance. IMF का जो स्टाफ है वो टाइम टू टाइम मॉनिटर करता है जो मेंबर नेशंस है उनकी इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल पॉलिसीज को मॉनिटर करता है. जहां उनको लगता है कि किसी भी कंट्री की पॉलिसी में चेंजेस की ज़रूरत है, ऑल्ट्रेशन की ज़रूरत है, तो वो कंसर्न गवर्नमेंट जो है उनको जो सजेशंस है वो रिकमेंड करती है, और इस उसके बेसिस पे कंट्रीज जो है अपनी पॉलिसीज लाइक मॉनेटरी पॉलिसी होगी, फाइनेंशियल पॉलिसी हो गई या फिजिकल पॉलिसीज हो गई, तो IMF की रिकमेंडेशंस पे कंट्रीज उन पॉलिसीज में चेंजेस करती है. अ ट्रेड डिसीजन इन वन कंट्री कैन इफेक्ट द इकॉनमी ऑफ अनदर कंट्री. फॉर एग्जांपल व्हेन वन कंट्री रेज इट्स इंटरेस्ट रेट द कॉस्ट ऑफ बोरोइंग अ कार और अ वॉशिंग मशीन कुड गो अप some another country. So IMF supports such kind of the global risk and addresses them. So अगर जैसे कि मैंने बताया कि किसी एक कंट्री का जो डिसीजन होता है, फाइनेंशियल डिसीजन होता है, उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट जो होता है दूसरी कंट्री की इकॉनमी पर भी पड़ता है. तो IMF हर कंट्री की पॉलिसीज, मेंबर कंट्रीज़ की पॉलिसीज को चेक करता है, और अगर उसको कहीं लगता है कि किसी पॉलिसी को लेके कोई रिस्क उसको लगता है, तो वो उस कंपनी उस कंट्री की पॉलिसी के रिगार्डिंग कंसर्न गवर्नमेंट को रिकमेंड करता है, और इस तरह से जो है प्रॉब्लम को एड्रेस करता है. अगला फंक्शन है फाइनेंशियल असिस्टेंस. द IMF प्रोवाइड्स लोन इंक्लूडिंग एमरजेंसी लोन्स टू मेंबर कंट्रीज एक्सपीरियंसिंग एक्चुअल और पोटेंशियल बैलेंस ऑफ पेमेंट प्रॉब्लम. अगर कोई मेंबर नेशन, मेंबर कंट्री बैलेंस ऑफ पेमेंट प्रॉब्लम फेस कर रही है, तो IMF उनको लोन प्रोवाइड करता है. द एम इज टू हेल्प देम rebuild their international reserves, stabilize their currencies, continue paying for imports and restore conditions for strong economic growth while correcting underlying problems. Further, IMF provides loan to the developing countries at the zero interest rate. Developing countries jo hoti hai unko IMF zero interest pe bhi loan provide karta hai. Then next function hai technical assistance and training. IMF provide technical assistance and training, जिसको कि capacity development कहा जाता है. It is available to the member countries upon their request and is designed to a country's specific needs. तो countries को जिस तरह की technical assistance चाहिए या training चाहिए, IMF उसी तरह की जो assistance है countries को provide करता है. Capacity development can help countries to improve tax collection and support public finances. It can help countries to modernize their monetary and exchange rate policies, develop legal system or strengthen governance. The IMF shares its knowledge with the government institutions such as finance ministries and central banks through hands-on advice, training and peer-to-peer learnings. So these are the different functions of the IMF. नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है फाइनेंशियल रिसोर्सेज. अब आप लोग सोच रहे होंगे कि IMF इस फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करता है कंट्रीज़ को, 190 कंट्रीज मेंबर कंट्रीज है IMF के पास, और उनको टेक्निकल असिस्टेंस प्रोवाइड करता है, तो IMF के पास इतने सारे फाइनेंशियल रिसोर्सेज आते कहाँ से है. सो IMF रिसोर्सेज मेनली कम फ्रॉम द मनी दैट कंट्रीज पे एज देयर कैपिटल सब्सक्रिप्शन, जिसको कोटा कहा जाता है, when they become members. जब कोई भी कंट्री IMF की मेंबरशिप लेती है, तो वो उसमें कैपिटल लेके आती है. इस कैपिटल को कोटा कहा जाता है. ईच मेंबर ऑफ द IMF इज असाइंड अ कोटा बेस्ड ब्रॉडली ऑन इट्स रिलेटिव पोजिशन इन द वर्ल्ड इकॉनमी. सो हर कंट्री के लिए अलग कोटा होता है, डिपेंड करता है कि उनकी वर्ल्ड इकॉनमी में पोजीशन क्या है. जैसे डेवलप्ड कंट्री है वो ज़्यादा कैपिटल लेके आएगी, डेवलपिंग कंट्रीज है तो उनसे कंपैरेटिवली लेस कैपिटल जो है वो ली जाएगी. देन कंट्रीज कैन देन बोरो फ्रॉम दिस पूल व्हेन दे फॉल इनटू फाइनेंशियल डिफिकल्टी. सो ये एक तरह से IMF के पास एक फाइनेंशियल पूल बन जाता है. तो जब भी किसी कंट्री को फाइनेंशियल हेल्प की ज़रूरत होती है, तो IMF इस पूल से कंट्रीज़ की हेल्प करता है. सो दिस इज़ ऑल अबाउट द इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड.
नेक्स्ट इज वर्ल्ड बैंक. अब हम पढ़ते हैं वर्ल्ड बैंक के बारे में. द वर्ल्ड बैंक इज एन इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन दैट प्रोवाइड्स लोन एंड ग्रांट्स टू द गवर्नमेंट ऑफ लो एंड मिडल इनकम कंट्रीज फॉर द पर्पस ऑफ परसुइंग कैपिटल प्रोजेक्ट्स. वर्ल्ड बैंक वॉज फाउंडेड इन 1944 एंड वर्ल्ड बैंक इज कंजिस्ट ऑफ फाइव क्लोजली एसोसिएटेड इंस्टीट्यूशंस. सो वर्ल्ड बैंक कोई एक सिंगल इंस्टीट्यूशन नहीं है, रादर इट इज कम्पोज ऑफ फाइव इंस्टीट्यूशन. कौन कौन से इंस्टीट्यूशन है ये? इंटरनेशनल, द इंटरनेशनल बैंक फॉर रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट, द इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन, द इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन, द मल्टीलेटरल इन्वेस्टमेंट गारंटी एजेंसी, द इंटरनेशनल सेंटर फॉर सेटलमेंट ऑफ इन्वेस्टमेंट डिस्प्यूट्स. सो इन पांच इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से मिलकर बनता है वर्ल्ड बैंक ग्रुप. नेक्स्ट हम देखते हैं वर्ल्ड बैंक के ऑब्जेक्टिव्स. सो वर्ल्ड बैंक ग्रुप इज द वर्ल्ड लार्जेस्ट सोर्स ऑफ डेवलपमेंट असिस्टेंस. इट वर्क्स इन मोर देन 100 डेवलपिंग इकोनॉमीज विद द प्राइमरी फोकस ऑन हेल्पिंग द पुअरेस्ट पीपल एंड द पुअरेस्ट कंट्रीज. फॉर ऑल इट्स क्लाइंट्स द बैंक एम्फेसाइज द नीड फॉर, सो दीज आर द ऑब्जेक्टिव्स, इन्वेस्टिंग इन पीपल पर्टिकुलरली थ्रू बेसिक एंड हेल्थ एजुकेशन. सो वर्ल्ड बैंक लोगों की जो हेल्थ है एंड एजुकेशन है उनमें इन्वेस्ट करता है. उसका ऑब्जेक्टिव है कि इन्वेस्ट करना पीपल, लोगों में इन्वेस्ट करना टू फॉर देयर हेल्थ एंड एजुकेशन, देन फोकसिंग ऑन सोशल डेवलपमेंट एज ए की एलिमेंट ऑफ पॉवर्टी रिडक्शन, स्ट्रेंथनिंग द एबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट टू डिलीवर क्वालिटी सर्विसेज एफिशिएंटली एंड ट्रांसपेरेंटली. जो गवर्नमेंट है, जो मेंबर गवर्नमेंट नेशंस है, उनकी गवर्नमेंट को स्ट्रेंथन करना सो दैट कि जो गवर्नमेंट है किसी कंट्री की वो क्वालिटी सर्विसेज प्रोवाइड करे अपनी पीपल को. देन प्रोटेक्टिंग द एनवायरमेंट, सपोर्टिंग एंड एनकरेजिंग प्राइवेट बिजनेस डेवलपमेंट. वर्ल्ड बैंक जो प्राइवेट बिजनेस है उनको भी सपोर्ट करता है, फाइनेंशियली सपोर्ट करता है फॉर देयर डेवलपमेंट. प्रमोटिंग रिफॉर्म्स टू क्रिएट अ स्टेबल मैक्रो इकोनॉमिक एनवायरमेंट कंड्यूसिव टू इन्वेस्टमेंट एंड लॉन्ग टर्म प्लानिंग. अगर आपको याद होगा तो मैंने एक बार आपको बताया था कि 1991 में जब इंडिया में फाइनेंशियल क्राइसिस हुए थे, बैलेंस ऑफ पेमेंट प्रॉब्लम इंडिया में आ गई थी, उस टाइम पे IMF एंड वर्ल्ड बैंक ने इंडिया को फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड की थी. वो फाइनेंशियल असिस्टेंस इस कंडीशन पे प्रोवाइड की गई थी कि इंडिया अब इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लेके आएगा, अपनी मार्केट को ओपन करेगा. सो वर्ल्ड जो वर्ल्ड बैंक है वो रिफॉर्म्स जो होते हैं कंट्री में उनको प्रमोट करता है. सो थ्रू द लोन्स, पॉलिसी एडवाइस एंड टेक्निकल असिस्टेंस द वर्ल्ड बैंक सपोर्ट अ ब्रॉड रेंज ऑफ प्रोग्राम्स एम्ड एट रिड्यूसिंग पॉवर्टी एंड इम्प्रूविंग लिविंग स्टैंडर्ड इन द डेवलपिंग वर्ल्ड. सो वर्ल्ड बैंक जो है वो फाइनेंशियल, टेक्निकल और असिस्टेंस के बेसिस पे जो कंट्रीज है उनको सपोर्ट करता है, पॉवर्टी को रिड्यूस करता है, लोगों के जो लिविंग स्टैंडर्ड है उनको इम्प्रूव करता है. सो दीज आर द बेसिक ऑब्जेक्टिव ऑफ द वर्ल्ड बैंक. नेक्स्ट हम देखते हैं फंक्शंस ऑफ वर्ल्ड बैंक. द वर्ल्ड बैंक सपोर्ट कंट्रीज डिवास्टेड बाय द वॉर बाय प्रोवाइडिंग लोन एंड रिकंस्ट्रक्शन. सो फॉर एग्जाम्पल इन मार्च द वर्ल्ड बैंक अनाउंस्ड अ $3 billion फंडिंग पैकेज फॉर यूक्रेन. The next is they provide a wealth of experience and the World Bank financial resources help poor countries to promote economic growth, reduce poverty and achieve better living standards. Next, they also support developing countries by providing development loans. The World Bank also lend to various governments for irrigation, agriculture, water supply, health and education. Then they encourage foreign investments in other organizations by guaranteeing loan. The World Bank also provides member countries with financial and technical advice on all projects. So these are the functions of World Bank. So learners, this is about the concept of World Bank. आगे हम देखते हैं difference between IMF and World Bank. कि IMF and World Bank में क्या difference है? So this is the table of difference. So first difference है the International Monetary Fund जो है that maintain the global monetary system, whereas World Bank is established to finance and advise the developing nations.
जो IMF है इसका फोकस है ऑन इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रहे इकोनॉमी में, वेयर एज वर्ल्ड बैंक का फोकस है इकोनॉमिक ग्रोथ, इकोनॉमिक ग्रोथ, इकोनॉमिक डेवलपमेंट पे वर्ल्ड बैंक जो है वो फोकस करता है. साइज की बात करें तो इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड में 2700 का स्टाफ है, जबकि वर्ल्ड बैंक में 10,000 स्टाफ मेंबर्स हैं. वर्ल्ड बैंक के IMF के पास 190 कंट्रीज की मेंबरशिप है, वर्ल्ड बैंक के पास 189 कंट्रीज की मेंबरशिप है. नेक्स्ट इज ऑपरेशंस. जो इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड है दैट प्रोवाइड एडवाइस एंड असिस्टेंस टू द मेंबर कंट्रीज, वेयर एज वर्ल्ड बैंक दे फैसिलिटेट लैंडिंग टू द कंट्रीज. नेक्स्ट इज फाइनेंशियल रिसोर्सेज. तो इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड के जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज है दैट इज थ्रू कैपिटल सब्सक्रिप्शन. हर कंट्री जो है वो कैपिटल लेके आती है, जो मेंबर कंट्रीज है वो कैपिटल लेके आती है, वेयर एज वर्ल्ड बैंक जो है एक्वायरिंग मोस्ट ऑफ इट्स फाइनेंशियल रिसोर्सेज बाय बोरोइंग ऑन द इंटरनेशनल बॉन्ड मार्केट. लास्ट आर द ऑब्जेक्टिव्स. द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ द IMF इज टू डील विद द मैटर्स रिलेटेड टू द फाइनेंशियल सेक्टर एंड मैक्रो इकोनॉमिक्स. तो मेन ऑब्जेक्टिव जो IMF का है वो ये है कि जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रहे, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी बने रहे वर्ल्ड में, और बाकी जो मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर्स है लाइक जो मेंबर नेशंस है उनकी पॉलिसी, चाहे वो मॉनिटरी पॉलिसी हो, चाहे फिजिकल पॉलिसी हो, फाइनेंशियल पॉलिसी है, तो वो इन मैटर्स पे डील करती है IMF. वेयर एज वर्ल्ड बैंक जो है दैट फोकस ऑन रिड्यूसिंग पॉवर्टी एंड टू प्रमोट इकोनॉमिक डेवलपमेंट. तो वर्ल्ड बैंक का मेन फोकस होता है इकोनॉमिक की डेवलपमेंट पे, पॉवर्टी रिडक्शन पे, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन पे, राइट. सो दीज आर द डिफरेंस बिटवीन इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड एंड वर्ल्ड बैंक. सो लर्नर्स, दिस इज ऑल अबाउट द इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड एंड वर्ल्ड बैंक. आई होप यू लाइक दिस सेशन. So till the next session, bye and happy learning.